एक पान का पत्ता लीजिए और उसके आगे और पीछे वाले हिस्से को काट दीजिए। अब उसमें डालिए 2 चुटकी के करीब अजवाइन, 2 लौंग, पर लौंग का आपको केवल ऊपर वाला हिस्सा लेना है, तना नहीं, और आधा छोटा चम्मच के करीब शहद। अब इस पान को बनाकर मुंह में रखिए, धीरे धीरे चबाते रहिए और धीरे धीरे इसका रस अंदर ही निकलते रहिए। छाती में जमा बलगम है, खांसी जा नहीं रही है, बस 5 से 7 दिन ये पान बनाकर आप ट्राई कर लो। पान बलगम को पतला करता है, वहीं अजवाइन उसे बाहर निकालने में आपकी सहायता करता है और शहद उसे जड़ से खत्म करने में आपकी सहायता करता है। तो जाग जाइए, अब भी समय है, अपने घर के खाने की ताकत को पहचान जाइए।